अथक धूप में रामू अपने बंजर खेत में खड़ा है। फटी हुई धरती के सामने एक अकेला व्यक्ति। निराशा से खोखली उसकी आंखें झुलसी हुई धरती को स्कैन करती हैं। हर नजर एक मौन विलाप है। चिंता ने उसके चेहरे पर गहरी लकीरें खींच दी हैं, जो कठोर रोशनी में बेबसी का एक स्पष्ट नक्शा है। दूर अन्य ग्रामीण उसकी पीड़ा को दर्शाते हैं। उनकी पराजित मुद्राएं साझा दुहक का परिदृश्य चित्रित करती हैं। बर्बाद फसलें क्षितिज तक फैली हुई हैं, जो प्रकृति के निर्दयी हाथ का प्रमाण है। हवा अनकहे डर से भारी है। हर सांस उनकी निराशाजनक स्थिति की याद दिलाती है। रामू के साधारण घर के अंदर भूख की भारी खामोशी हवा में व्याप्त है। रामू की पत्नी बेताबी से अपने रोते हुए बच्चों को शांत करने की कोशिश करती है। उसका अपना चेहरा चिंता से भरा हुआ है। हर सिसकी उनके पेट की खालीपन को दर्शाती है, जो उनकी दुर्दशा की एक स्पष्ट याद दिलाती है। रामू गतिहीन बैठा है। मंद रोशनी ऐसी छाया डाल रही है जो उसके चेहरे पर दर्द और अपराधबोध की रेखाओं को गहरा कर रही है। उसकी आंखें बेबसी के एक शांत तूफान को दर्शाती हैं, अपने परिवार के दुख के सामने एक पिता की निराशा। धूप की गर्मी में रामू का बेटा गांव के स्कूल के बाहर घूम रहा है। उसकी छोटी सी आकृति व्यस्त प्रवेश द्वार के सामने एक सिलहूट की तरह दिख रही है। वह दूसरे बच्चों को देखता है। उनकी हंसी हवा में गूंजती है, क्योंकि वे उत्सुकता से स्कूल में प्रवेश करते हैं। उसकी आंखों में ज्ञान के लिए एक गहरा लालसा झिलमिलाता है। एक मौन इच्छा है कि वह उनमें शामिल हो जाए। उसके परिवार की दुर्दशा की भारी समझ के साथ उसकी निगाहें गहरी हो जाती हैं, जो उसके सपनों के लिए एक स्पष्ट बाधा है। स्कूल की घंटी बजती है, एक मार्मिक ध्वनि जो उसकी लालसा और उसकी परिस्थितियों की कठोर वास्तविकता को बढ़ाती है। विशाल आकाश के नीचे रामू खेत में चलता है। उसके खुरदुरे हाथों में बीज आशा का प्रतीक है। दृढ़ संकल्प उसकी निगाहों को कठोर कर देता है, क्योंकि वह बीज बिखेरता है। हर एक भविष्य के लिए एक वादा है। वह मिट्टी पर एक छाया डालता है। एक अकेला शख्स मुश्किलों से लड़ रहा है। उसकी आत्मा अटूट है। अनिश्चितता का भार बना रहने पर भी एक हल्की मुस्कान उसके होंठों को छूती है, जो उसके अटूट संकल्प को दर्शाती है। वह अपने परिवार के लिए एक उज्ज्वल कल की कल्पना करता है। उसका हृदय एक शांत, अटूट आशा से भरा हुआ है।